अयो रुको जी, ये आलू का पराठा नहीं है, ये है गोभी का पराठा। देखा ना फीलिंग कितना अंदर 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 तक है। वो क्या है, अभी ठंडी का मौसम है और गोभी सस्ता है, और सच्ची बता रहा है ये टेस्टी भी है। देखो ऐसा गोभी का डंठल बिंटल निकाल के इसको ऐसा चॉप करके ऐसा दरदरा बनाने का, अब इसमें नमक डाल के ये सबको अच्छे से मिक्स करने का, और ज्यादा रखने का नहीं, इसको फटाफट ऐसा निचोड़ेगा ना, बहुत सारा पानी निकलेगा। पानी को साइड पे रखने का, और ऐसा गोभी में पहले अदरक टुकड़ा टुकड़ा, फिर मिर्ची टुकड़ा टुकड़ा, फिर थोड़ा सा जीरा डालने का, फिर थोड़ा अजवाइन घिस के डालने का, फिर धनिया पाउडर, चाट मसाला, चिली फ्लेक्स, ये थोड़ा घिसेला चीज है और ये थोड़ा घिसेला पनीर है। पर देखो धनिया को फेक केच मारने का। अभी जो आटे का